हमारे पास है 3 मॉन्स्टर भाई, इनसे मिलाता हूँ भाई। ये मेरे कश्मीर के दोस्त है, तो कोलकाता का एक दोस्त है, उससे मिलाता हूँ तुम्हें भाई। निकल रहे हैं 3 हमारे पास सुपर बाइक्स हैं एंड मैं तुम्हें मिलाता हूँ। ये मेरे कश्मीरी दोस्त है, मिलो इनसे। उसका नाम नहीं मुझे, वो लड़की है। बाप रे बाप भाई, आज कश्मीर हिलने वाला है भाई। ये वाला ब्लॉग अभी तक का सबसे खतरनाक ब्लॉग होने वाला है भाई। लेकिन आज यहाँ पे 3 सुपर बाइक एक साथ चलने वाली है भाई। ड्रैगन थोड़ी ना मांगता है